परम पूज्य सच्चिदानंद जी महाराज, मंत्रिमंडल ना हमारा सौ साथियों, सामाजिक क्रांति केवी रीते कराय एनु उत्तम उदाहरण गुजरात में जे मित्रोए पूरु पाड्यु छे एवा मथुरदास भाई अने एमना सौ साथियों अने विशाल संख्या में आवेला सौ वाला नागरिक भाइयों अने बहनों, मीडियाना मित्रों तमारा बधा घोड़ा गोठवाई गया हो तो तमे गोठवाई जाओ एटले पाछळ तकलीफ ना पड़े। मित्रों कैमरा वाला मित्रों तमारो हूँ हवे आगो पाछो नथी थवानो, तमे चिंता ना करता अहींया छो। घड़ी भर कल्पना करो कि सौराष्ट्र जलधारा ट्रस्ट द्वारा गया बे दहीका थी जे लोकहितनो यज्ञ चाली रह्यो छे अने जेमा समाजना सौ नाना मोटाए खूब योगदान कर्यु छे, एमना शब्द पर भरोसो करीने अबाल वृद्ध सौ ए दिशामा चाल्या छे। घड़ी पर कल्पना करो आज संस्था, आज एनजीओ ये जरा अंग्रेजी बोलवा वालू टोड़ू जोड़े राखतू होत, थोड़ा फाटा टूटा जब्भा पहरीने खबे थेलो लेन लटकावीन फरतू होत, हाज पड़े फाइव स्टार होटलों में पड़ू रहतू होत, विदेशों में थी रुपया लावतू होत, मान मर्तबा मेलावा माटे दुनिया की बड़ी संस्थाओं साथे जात जातना ने बात बातना काम कर्या होत, तो कदाच आ एनजीओ ने ओहो हो हो दुनिया में साहेब एवी वाहवाही चालती होत, हिंदुस्तान नु मीडिया पण एमने उछाळतु होत। तमे नर्मदानो विरोध करो तो तमने दुनियाना छापामां हेडलाइन बने, टीवी पर 24 कलाक चमको तमे, पण नर्मदाने सफळ बनावानु काम करो तो तमे गुनेगार। आवी मानसिकतानी वच्चे अने देश अने दुनियाना आ फाइव स्टार एक्टिविस्टों ने हूं जाहिर में कहू छू कि साच अर्थ में समाज ने केम काम केम थाय, देश ने दुनिया नु भलू केम थाय एनो रस्तो शोधो, ने ता सौराष्ट्र जरदाड़ा समिति जे काम कर्यु छे ने एना पगले चालवू पड़े। आखा अवसर ने चूथी नाखवा माटे केटलाक हित धरावता तत्वों स्थापित ही तो गया बे चार दिवस थी जे मैदान में उतरिया छे, एमने मारे केवू छे के आ मोदी ना कारणे तमने घणी तकलीफों पड़ती हशे, तमारू धार्यू नहीं थतू होय,
તમારે જે ખિસ્સા ભરવા છે એમાં હું રૂકાવટ કરતો હોઈશ, એના કારણે તમને મારી સામે વાંધો હશે, તો તમને મારા વિરુદ્ધમાં આખું અઠવાડિયું આવતું એક સપ્તાહ ચલાવવા માટે હું નિમંત્રણ આપું છું, છૂટ આપું છું, પણ કમ સે કમ આ પવિત્ર કામને દાગ લગાવવાનું પાપ ન કરતા. આપનો વાંધો મારી સામે હોય તો જેટલી બદનામી કરવી એટલી કરો, પણ આ પવિત્ર કામની ઉપર લાંછન લગાવવાનું પાપ જે 4-6 દિવસથી કેટલાક લોકોએ ચાલુ કર્યું છે, મહેરબાની કરીને આ પાપ ન કરતા. આજે સમાજમાં આવા લોકો ક્યાં છે કે જે ઘરે ઘરે ફરીને કહે કે ભાઈ આપણી પણ કોઈક જવાબદારી છે? ભાઈઓ બહેનો, જે કામ આ દેશના રાજનેતાઓએ કરવું જોઈએ એ નથી કરી શકતા, એ કામ આ સમાજ સેવકો કરી રહ્યા છે. ભાઈઓ, આ વિશાળ સંખ્યામાં પધારેલા મારા ભાઈઓ બહેનો કરી રહ્યા છે. આપ વિચાર કરો, આ સમાજના લોકોએ આગળ આવીને આ ચેકડેમોનું જળસિંચનનું અભિયાન ન ચલાવ્યું હોત તો આજે આપણી શું દશા થઈ હોત? મિત્રો, બચી ગયા, આ પુરુષાર્થને કારણે બચી ગયા. અને આપણે બધા તો એવા લોકો છીએ કે જેમણે આપણા જીવતે જીજ આપણે કરેલા પુરુષાર્થના ફળ પણ આપણે સામેને સામે જોયા છે, અને એટલે આપણે સાચે રસ્તે છીએ એ વિશ્વાસ આપણામાં પેદા થયો છે. ભાઈઓ બહેનો, હવે આપણે પરમાત્માને ફરિયાદ કરવા જવા માટે આપણી પાસે કઈ કારણ નથી. આપણને બધાને ખબર છે કે એણે આપણને ગુજરાતમાં જન્મ આપ્યો છે. હવે આપણે અહીંયા ગંગા નથી તો નથી ભાઈ, યમુના નથી તો નથી, કૃષ્ણા નથી તો નથી, ગોદાવરી નથી તો નથી, અહીંયા 150 ઇંચ વરસાદ નથી પડતો, નથી પડતો, હકીકત છે ભાઈ. આપણા નસીબમાં રણ લખાયેલું છે, લખાયેલું છે, ખારો પાટ દરિયો પડ્યો છે, પડ્યો છે, એને તો કોઈ આપણે બદલી શકવાના નથી. પણ એટલા માટે માથે હાથ મૂકીને રડે એનું નામ ગુજરાતી નહીં. કુદરતે જે આપ્યું છે એમાંથી રસ્તો કાઢીને, એમાંથી હિંમત બતાવીને, પથ્થર પર પાટો મારીને પાણી કાઢવાની તાકાત ધરાવે એનું નામ ગુજરાતી. અને ગુજરાતી એકલપટો નથી હોતો, પોતાનું સુખ જુએ એ ગુજરાતી નહીં. આ ગુજરાતીના સ્વભાવમાં છે આવતી પેઢીનું પણ સુખ જુએ. ભાઈઓ, આવતી પેઢીનું સુખ જુએ, અને આવતી પેઢીના સુખની ચિંતા કરવાનો આજે શિલાન્યાસ થઈ રહ્યો છે. ભાઈઓ, આ કાર્યક્રમ આવનારી પેઢીઓના સુખની ચિંતા કરવાનો આ એક શિલાન્યાસ છે. ભાઈઓ બહેનો, યજ્ઞો તો ઘણા જોયા છે, પુણ્ય કમાવા માટે થતા યજ્ઞો પણ જોયા છે, પાપ ધોવા માટે કરાનારા યજ્ઞો પણ જોયા છે, સમાજમાં આબરૂ સુધારવા માટે થતા યજ્ઞો પણ જોયા છે. પણ ભાઈઓ બહેનો, સમાજનું ભલું થાય એના માટે યજ્ઞ, પવિત્ર અગ્નિની સાક્ષીએ, ઈશ્વરની સાક્ષીએ સમાજ માટે કંઈક કરવાનો સંકલ્પ કરવાનો યજ્ઞ, આ અજોડ ઘટના છે, અજોડ ઘટના. અને જે લોકો હિન્દુસ્તાનનું ભવિષ્ય ઉજ્જવળ ઈચ્છે છે ને, એવા સૌને મારી વિનંતી છે કે આ ઘટનાને હિન્દુસ્તાનના ખૂણે ખૂણે પહોંચાડજો, આખા દેશના નાગરિકોને પ્રેરણા મળશે, વિશ્વાસ મળશે, એવું ભગીરથ કામ આજે અહીંયા થયું છે. આટલો મોટો મેળાવડો છે, રાજ્ય સરકાર પાસે કશું માંગવાનો મેળાવડો નથી, ઉપરથી રાજ્ય સરકારની ચિંતા ઓછી કરવાનો યજ્ઞ છે. ભાઈ,
मने चोक्कस लागे छे मित्रों, भले अहीं 4800 गामना लोको आया छे, पण सारू थात के आपणे गुजरातना दरेक तालुकामांथी 5-5 ने लई आव्यो तो जुवे तो खरा के आ समाज यज्ञ केवो चाली रह्यो छे। भाई आटलू मोटू आपे काम कर्युं छे। गई काले मने चिंता हती के आचार संहिता आवी छे, मारू शुं थशे, मने आ विराटना दर्शन करवानी तक मळशे के नहीं मळे। आ गुजरातनी आवती कालनी चिंता करवा माटे परसेवो पाड़नार भाईओ बहेनोना परसेवानी सुगंध लेवानो मने सौभाग्य मळशे के न मळे एनी मने चिंता हती। पण ईश्वरनी कृपा छे, कंईक सरकारी अधिकारीओ इलेक्शन कमीशन ने लाग्यो कि नाना पवित्र काम छे, मोदीने जवा देवा जोईए, मने जवा दीधो, आवा दीधो आजे। एनो अर्थ मित्रों कंईक पवित्रता पड़ी छे काम में। राजकीय स्वार्थ होत, राजकीय आटापाटा होत तो इलेक्शन कमीशने पण आजे मने अहींया न आवा दीधो होत, मने रोकी दीधो होत। एनो अर्थ जे छे भाईओ के आ पूर्ण रूपे शुद्ध शुद्ध रूपे सामाजिक काम छे, शुद्ध रूपे कुदरतनी चिंता करनारू काम छे, शुद्ध रूपे आवती कालनी पेढ़ीनी चिंता करनारू काम छे, अने ए भगीरथ कामना दर्शन करवानो मने सौभाग्य मळ्युं छे। भाईओ बहनों आपने विश्वास आपवा मांगू छू, सामान्य रीते कोई योजना पार न पड़वानी होय तो एने हाथ लगावानो मारो स्वभाव ज नथी, ए मन फावे ज नहीं। कोई नाराज थवे थाय न थाय हो तो हूं कही दू भाई आमा नहीं मेळ पड़े, अने करवा जेवू थवा जेवू होय तो जात घसी नाखीने पण करवा माटे हमेशा कोशिश करतो हूं। मित्रों मन में सपनू छे गुजरात नो खूणे खूणो पाणीदार बनावो छे, सपनू छे गुजरात नो खूणे खूणो लीलोछम बनावो छे। अने भाईओ बहनों जारे आवी विराट शक्तिना दर्शन करूं ने त्यारे मारो विश्वास हजारों गणो वधी जाए छे। हवे आम भरोसो पड़े, हाँ बधुं थई शके छे, भरोसो पड़े छे। मित्रों मने याद छे जारे हूँ खेत तलावड़ियों अभियान चलावतो तो त्यारे मने घणा खेडूतो कहता साहेब हवे जमीनों क्यां छे, अमारी पासे 2 વીઘા 5 વીઘા जमीन होय अने एमां तमे खूणो बोटी लेवानी वात करो, अमे क्यांथी खेत तलावड़ी करिए, खेती करिए के खेत तलावड़ियों करिए। अने त्यारे हूँ एमने समझावतो तो के भाई गरीब में गरीब मानवी होय, झूपड़पट्टी में जिंदगी जीवतो होय, नानकड़ी एक ओरडी खोली होय, रात्रे सुई जाए तो पग लांबा करवानी जग्या ना होय, तेम छतां एमां एणे एवा नानकड़ा झूपड़ामां पण पाणीनुं माटलू मूकवानी जग्या राखी होय ने राखी ज होय, पग लांबो न थाय पण पाणीनुं माटलू मूकवानी जग्या राखी होय, कारण एना जीवनमां एना महात्म्यने समझे छे। एम भाईओ बहनों आपणे गमे तेटला सुखी होईए समृद्ध होईए रूपियानी छोड़ो उड़ती होय बधुं ज होय, पण आपणे न भूलीए जेम गरीबना घरमां पण पीवाना पाणी माटे माटलानी जरूर होय छे, एमां धरती माताने पण पीवा माटे पाणीना माटलानी जरूर होय छे। आ तमारा खेतरना खूणे करेली खेत तलावड़ी ये धरती माता मातेनुं माटलू छे। अने भाईओ बहेनो धरती माता ने पाणी पायानुं पुण्य पोतानी मानी सेवा करता पण वधारे आशीर्वाद मळता होय छे, अने एटला माटे आ खेत तलावड़ीना अभियान ने आपणे ताकात आपीए। अने अठवाडियाथी वधारे टाइम नथी थतो भाई, अने खेत तलावड़ी एक मोटो लाभ तमने खबर छे, जारे मैं आ खेत तलावड़ी नु आपणे अभियान उपाड्यू त्यारे एक बात एटली ध्यान में हती कि भाई पानी रोकाशे अने 15-20 दाड़ा जो वरसाद खेंचाई गयो तो ए पानी जो रोकाणु हशे काम में आवशे, खेत तलावड़ी हशे तो जमीन में जरा अमी रहेशे, आवा बधा विचारों मन में हता। पण जारे प्रयोग सफल थयो तो एक आश्चर्यजनक अहेवाल मारी सामे आव्यो, अने खास करीने सुरेन्द्रनगर जिल्लामां त्यानी जमीन
जेवो वरसाद पड़े अने पानी नीचे उतरे एटले खारास ऊपर आवे, खारास ऊपर आवे एटले जमीननुं जे ऊपरनी परत होय छे ए लगभग खारास वाली थई जाय अने एना कारणे पाकना उत्पादनमां मोटामां मोटुं नुकसान थाय। खेत तलावड़ी बनावाना कारणे शुं थयुं के खेतरना पाणी पड्या पछी उतरवाने बदले ए पाणी रगड़ीने पेला खाबोचिया तलाव खेत तलावड़ी में जवा माड्यू, ए जवा माड्यू तो जोड़े जोड़े खारी परत पण लई गयू अने एना कारणे कल्पना बहारनो जमीन में सुधारो थयो अने आ कल्पना बहारनो जमीन नो सुधारो थयो एने पेली नानकड़ी खेत तलावड़ी में जे जमीन रोकाणी थी एना करता उत्पादन में 10 गणो वधारो करी आप्यो। आ सीधे सीधो फायदो जोवा मळ्यो अने तेथी भाईओ बहनों जेम खेतीना रक्षण माटे वाड़ करवा माटे आपणे काळजी लईए छे, जेम खेतीना रक्षण माटे समय समय पर जमीननी काळजी लईए छे, एवी ज रीते दर वर्षे खेत तलावड़ी सरखी करवी, विना पाणीना आवरा सरखा करवा, आ पुण्य काम करिए तो आपणे न कल्पी होय एटलो फायदो थवानो छे। भाईओ बहनों कल्पसरनी योजना मारा आजे आनंद ने गर्व साथे कहू छे के लगभग 80% फिजिबिलिटी रिपोर्ट नो काम आपणे पूर्ण करी दीधुं छे अने कल्पसर योजना में एक महत्वनो भाग छे जे नर्मदानुं पाणी सरदार सरोवर डेममांथी उछळीने निकळ्या पछी दरियामां जाय छे तो भरूच पासे भाड़भूतमां आ नर्मदानुं पाणी आपणे रोकवा मांगीए छीए। लगभग 4000 करोड़ रूपयाना खर्चे भाड़भूतनो बेरेज बनावीशुं अने सरदार सरोवर डेम थी लईने दरिया सुधीनो आखो पट्टो पाणी थी भराशे अने पछी एमांथी एक केनाल कल्पसर तरफ जशे एटले आखी नर्मदा ने वधारानुं पाणी कल्पसर तरफ वाळीने नर्मदा कल्पसरमां ठलवाय एना माटेनुं एक भगीरथ काम अने एनो एक भाग एटले भाड़भूतनो बेरेज 4000 करोड़ रूपयाना कामनुं टेन्डर लगभग थोड़ा दिवसमां निकळी जवानुं छे। एनो अर्थ के कल्पसरना कामनी शुभ शुरुआतना मंडाण थई जवाना छे अने वाज नक्की छे आवनारा 100 वर्षमां गुजरातना पाणीना प्रश्ननो निकाल करवानी ताकात आ कल्पसरनी योजनामां 100 वर्षनी अने एने आपणे कामे लाग्या छीए। भाईओ बहेनो आप विचार करो सौनी योजना द्वारा 115 जेटला जलाशयो तळावो नाळाओ आ बधुं भरावानुं छे पण ईश्वर घणीवार आफत लावे छे पण आफतने अवसरमां पण पलटी शकाय छे। सौनी योजनाने कदाच सफळ करवा माटे कुदरते आ वखते आपणी कसोटी करी छे मने लागे छे, तकलीफ तो पड़ी छे अने 12 वर्षथी आपणे एसी में रहा हुई है अने अचानक वीजळी जती रहती केवी तकलीफ पड़े एम 12 वर्षथी पाणीना धबाका मार्या छे अने एमां अचानक पाणी गयू एटले तकलीफ तो थाय पण तेम छतां भाईओ आ आफत ने अवसर में पलटवा माटे आपणे एक मोटू काम कर्युं छे कि जेटला जळाशयो छे सैकड़ों करोड़ों रूपया खर्चीने ए जळाशयो ए बंद बन्या हता एना पछी क्यारे एमां डीसिल्टिंग नुं काम नहोतुं थयुं, एमांथी जे काम भरायो तो ओछो करवानुं काम थयुं नहोतुं, आ बधा डेम लगभग भराई गया हता। आपणे आ पाणीना अभावने अवसरमां पलटीने बधी ज जग्याएथी आ बधा जळाशय ऊंडा करवानुं काम उपाड्युं छे एना कारणे आजे आपणी जळाशयोनी जे संग्रह शक्ति छे ए खाली अने ऊंडा करवाने कारणे लगभग डबल थई जवानी छे अने ज्यारे सौनी योजनानुं पाणी आवशे त्यारे आपणे धारीए छे एना करता संग्रह शक्ति डबल करवानी दिशामां आपणे सफळ थईशुं अने कदाच पाणी आव्युं होत वरसाद पूरतो पड्यो होत तो कदाच आ डेम ऊंडा करवानुं काम रही गयुं होत, तो ईश्वरे पूर्व तैयारी करावी होय एम मने लागे छे। एनो अर्थ के ईश्वरनी पण इच्छा छे
कि भाईया तमे बधा काम उपाड्या छे एना माटे हुं तमने मदद करूं अने आपणे ईश्वरे जे परिस्थिति पैदा करी छे एने अवसर में पलटीने आजे करोड़ों करोड़ों टन कांप अने माटी आ अपना जलाशयमांथी उचकी उचकीने अने जून महीनो आवता सुधीमां तो आ बधुं काम पूरुं करवानी नेम साथे युद्धना धोरणे काम उपाड्युं छे। मारी आप सौनी पासे एक बीजी मददनी विनंती छे, आपणे पण गाममां बे के चार दिवस जो श्रम कार्य उपाड़िए, वधारे नहीं, बे के चार दिवस, तो बे के चार दिवस में ज आपणा गाम आसपासना जे 12 15 25 चेकडेम छे एनी जो माटी ने कांप खेतरों में लई जाइए काढ़ी काढ़ी ने आपनु खेतर ने पण लाभ थशे। सरकार मफत में आ कांप लई लेवानी छूट आपे छे, कोई तमने पूछसे नहीं, अने जो आपणे आ कांप लई जाइए तो आपणा खेतर ने पण लाभ थशे अने आ चेकडेम आपणा जे पाणी ओछू भराय छे कारण के कांप भराई गयो छे ए पण खुल्ला थई जशे। आपणे आ बे चार दिवसनो एक अभियान नागरिक अभियान उपाड़िए अने चेक डेमनी पण संग्रह शक्ति वधे एना माटेनुं जो काम उपाड़ीशु तो मने खातरी छे भाईओ बहेनो के आ सौनी योजना साच अर्थमां परिणामकारी योजना बनावामां आपणे यशस्वी थईशुं। भाईओ बहेनो, जल संचयनुं जेम एक काम छे एम एक बात नक्की छे मित्रो, हवे आखे आखुं नवुं गुजरात ए सौराष्ट्रना दरिया किनारे पैदा थवानुं छे। आखुं नवुं गुजरात सौराष्ट्रना दरिया किनारे आकार लेवानुं छे। पांचे पचीसे पचासे आखुं नवुं गुजरात तमे जोशो त्यारे केटली बधी पाणीनी जरूरियात थशे एनो अंदाज करी शकशो। अने एटला माटे आपणे दरियानुं पाणी मीठुं करवा माटेनुं मोटुं अभियान उपाड्युं छे, विश्वनी प्रसिद्ध कंपनीओनी साथे करार कर्या छे अने दरियानुं पाणी मीठुं करीने दरिया किनाराना लोकोने आ जे नवा शहेरो बनवाना छे एना माटे पाणीनो उत्तम प्रबंध थाय एना माटे ध्यान केन्द्रित कर्युं छे। बीजुं आपणे काम ध्यान केन्द्रित कर्युं छे, गुजरातनी अंदर 50 नगर एवा पकड्या छे नाना मोटा, जे 50 नगरोमां सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट करीने पाणीનું રિસાયકલ કરીને ગટરના પાણીનું શુદ્ધિકરણ કરીને એ પાણી એ નગરની આસપાસના ગામડાના ખેડૂતોને મળે જેથી કરીને એક પ્રકારનું એ પાણી સાચ અર્થમાં ખેતી માટે ઉપકારક હોય છે। ગટરનું પાણી જે આજે વહી જાય છે એ પાણીને બચાવવા માટે પણ અરબો ખરબો રૂપિયા ખર્ચવાના અભિયાન સાથે આપણે કામ કરી રહ્યા છીએ। દરિયાનું પાણી, ગટરનું પાણી, વરસાદનું પાણી, નદીઓનું પાણી, પાણી માત્ર એનો બગાડ ન થાય એનો સંચય થાય એવું એક હોલિસ્ટિક એપ્રોચ સાથે આપણે કામ કરી રહ્યા છે। જેમ જળ સંચય માટે કામ કરી રહ્યા છીએ એમ જળ સિંચન માટે પણ કામ કરી રહ્યા છીએ। પાણી ટપક સિંચાઈથી વપરાય અને આપણે જોયું છે બનાસકાંઠા જ્યાં ધૂળની ડમરીઓ ઉડતી હતી त्याना खेडूतो पाणी वगर बलखा मारता था, आजे ए लोको टपक सिंचाई में गया। अने भाईओ बहेनो, मारे कहेवुं छे आजे दुनियानी अंदर एकर दीठ हाईएस्ट बटाका पैदा करवानो इनाम कोईने मळतुं होय तो बनासकांठाना खेडूतोने मळे छे। एकर दीठ वधुमां वधु बटाटा एमणे दुनियामां सौथी वधारे पैदा कर्या छे अने कर्या छे केवी रीते, टपक सिंचाईथी। अने बीजू मारी माताओ बहनों ने विनंती छे, तमे तो घर में नक्की करो कि टपक सिंचाई नहीं लावो तो रसोई नहीं बने। कारण आजे खेतर में निंदामणनुं काम आ मारी माताओ बहनों ने करवू पड़े छे, एमनी कमर तूटी जाय छे, चार चार कलाक वांका ने वांका रहीने निंदामण करता होय छे खेतर में। अने दरेक कुटुंबमां खेडूतना कुटुंबमां माताओ बहनोना काम करवू पड़े छे। आ टपक सिंचाई आवे तो आ निंदामणनुं काम ज ना रहे। सौथी पहेलो लाभ मळे मारी माताओ बहेनोने, एमना चार कलाक पांच कलाक आ काळवी मजूरीमांथी बची जाए तो छोकराओने संस्कार मळे, शिक्षण मळे, अरे कुटुंब जाजरवान बनी जाए। आ मारी माताओ बहेनोनी मेहनत बचावा माटे, आ निंदामण करवानी मुसीबतमांथी बहार लाववा माटे
टपक सिंचाई उत्तम में उत्तम काम छे, पाक पैदा थाय छे, पानी बचे छे, मजूरी बचे छे, समय गाड़ो बचे छे। तमे फ्लड वॉटर थी जे पाक 40 दाड़ा में थतो होय, टपक सिंचाई थी ये 30-32 दिवस में थई जाय छे, अठवाडियुं वेलू थाय छे, 10 दाड़ा वेला थाय छे। आनो लाभ बजार नी अंदर मळतो होय छे, अने एटला माटे भाईओ बहेनो, अने टपक सिंचाई में तमारे काणी पाई खर्चवानी नथी। 1 लाख रूपया नो खर्चो होय तो तमारे खिस्सा माथी मात्र 5,000 रूपया काढवाना छे, बाकी पैसा सरकार आपे छे। अने एटले हुं आपने विनंती करू छु, अने आपणो मंत्र छे पर ड्रॉप मोर क्रॉप, एक एक टीम्पा माथी सोनू पकववुं छे। आ मंत्र लईने आपणे चालीए छे अने एमां आपणे आगळ वधवा मांगीए छे। भाईओ बहेनो, सरदार सरोवर डेम उपर दरवाजा मुकवाना छे, एक एक दरवाजो 6 माळना मकान जेवड़ो छे, अने एवा 36 दरवाजा छे। आजे काम शुरू करो ने तो पण पूरु करवू होय तो 3 वर्ष लागे, एटलू बधु काम छे। दरवाजा रेडी पड्या छे। हुं प्रधानमंत्री ने 15 वखत मळ्यो छु, अमारा रूपालाजी नेतृत्व में अमारा बधा एमपीओ अडवाणीजी सहित प्रधानमंत्री ने 25 वखत मळ्या छे, अने दर वक्ते प्रधानमंत्री एमज कहे, अच्छा अभी नहीं हुआ है, बोलो, दर वक्ते एमज कहे छे, अभी नहीं हुआ है। हवे मैं एमने समझायु के साहेब दरवाजा उभा करिए तो 3 वर्ष लागवा छे, अमने उभा करवा दो, तमने तो प्रॉब्लम हो तो दरवाजो बंद नहीं करिए, तमे रजा नहीं आपो त्यां सुधी पाणी भेगू नहीं करिए, पण नाखवा तो दो। तो के आमां तो शुं वांधो छे, तो करी शकाय। हवे आ तमने समजण पड़े छे भाई, दरवाजा बंद न करिए तो कोई तकलीफ पड़े, उभा करवामां कंई वांधो छे? आ तमने समजाय छे ने, आ दिल्ली सरकार वाळा नथी समजातुं, आटली वात समजाती नथी। कई कई ने हुं थाकी गयो, समजावी समजावीने थाकी गयो, एक काम करवानी परमिशन आपता नथी, अने आपणो आ काम बगड़ी रह्युं छे। अने भाईओ बहेनो, खाली गुजरातनुं नहीं, आ जो दरवाजा नाखी ने पानी भरावा माड़े ने, आ महाराष्ट्र में जो वीजड़ी नो प्रश्न है ना, अंधार पड़ जाए ये दूर थी जाए, कारण वीजड़ी अपने महाराष्ट्र ने अपाई है, आ पानी में जो वीजड़ी थाय एनो मोटो भाग महाराष्ट्र ने मळवानो छे, तो ये करता नहीं, बोलो एमनी सरकार जे महाराष्ट्र में पड़ी ज नथी, एमने कशी पड़ी ज नथी, एमने तो आ भाणिया ने भत्रीजा ने काका ने मामा हाचे मामा ज पड़ी गया छे, कोई बाकी नहीं था, भाई भाणिया मैदान में आई गए, लो जेने लूटवो है लूटो, आज काम करूज भाई। अने एटला माटे भाईओ बहनों, चाहे कल्पसर नी योजना होय, चाहे सरदार सरोवर डेम नी योजना होय, चाहे समुद्र पानी मीठू करवानी योजना होय, आपणे मित्रों एक भगीरथ काम उपाड्युं छे, अने एनी साथे साथे एक बीजू पण सपनुं छे। सरदार सरोवर डेम होय, गुजरात नो खेडूत होय, आजादी ना आंदोलन में गुजरात ना खेडूत ने माटे क्रांति ना बीज वावानुं काम सरदार पटेले कर्युं हतुं। हिंदुस्ताने जे सरदार पटेल ने हजू श्रद्धांजलि नथी आपी, एवी श्रद्धांजलि गुजरात आपवा मांगे छे। अने एटला माटे ज्यां सरदार सरोवर डेम छे त्यां ज दुनियानुं सौथी ऊंचामां ऊंचू सरदार पटेल नुं पुतळुं पण मारे मूकवुं छे। स्टेच्यू ऑफ लिबर्टी आ दुनियाना ऊंचा में ऊंचा स्टेच्यू पैकीनुं एक, एना करता स्टेच्यू डबल बनशे साहेब, लगभग 60 माळना मकान जेटला ऊंचा सरदार पटेल उभा हशे अने आखी दुनिया ने रस्तो बतावता हशे। अने एने पण मारे आ सरदार सरोवर योजना साथे जोड़ीने काम करवुं छे। भाईओ बहेनो, आवनारी पेढ़ी, हमणा बेन भाषा केटला आत्मविश्वास साथे बोलती हती, एमां लागणी पड़ी थी, एक नानकड़ी विनंती करे छे आपणने, आपणने बधाने कहे छे कि कम से कम अमने वारसामां पाणी तो मुकता जजो, अमने वारसामां झाड़ दाखड़ा पाणी फूल पौधा कंईक तो आपता जजो, कंईक हरियाली तो आपता जजो, एक दीकरी आपणी पासे मांगे छे। अने त्यारे
एक समाज तरीके आपणुं कर्तव्य छे, समाज तरीके आपणी जवाबदारी छे। आमां कोई राजकीय आटापाटा ना होय भाई। कांग्रेस वाळो होय एने पीवा पाणी जोईए ने, भाजप वाळो होय एने पीवा पाणी जोईए भाई। आमां कोई राजकारण ना होय। पाणी ए तो परमेश्वरनो प्रसाद छे, ए सौनी जरूरियात छे अने सौनी जवाबदारी पण छे। भाईओ बहेनो, आ सौनी योजनानी सफळताना मूळमां आ क्रांति मोटू काम करवानी छे। भाईओ, मारी नजर पहोंचे त्यां सुधी माणसो ज माणसो छे। आवा धोम धकता तापमां कशुं लेवानुं ना होय अने आटलो मोटो समाज आवनारी पेढ़ीनी चिंता चर्चा करवा भेगो थाय, भाईओ बहेनो आ घटना नानी नथी। दुनियाना पर्यावरणविदोने हुं कहुं छुं, दुनियाना पर्यावरणविदोने जरा जुओ आ शुं थई रह्युं छे। आ मारा गुजरातनो गामडानो खेडूत जेने पर्यावरण शब्द पण कदाच जीवनमां वाँचवानो अवसर नथी आव्यो, ए आजे आवनारी पेढ़ीओना पर्यावरणनी चिंता करवा माटे पसीनाथी रेबजेब थईने आ बेठो छे। भाईओ बहेनो, आ समाजनी शक्ति छे अने आ समाजनी शक्ति परिवर्तन लावे छे। अने मारी बधा ज राजकीय पक्षोने विनंती छे, मीडियाना मित्रोने विनंती छे, आमा सरकार ने कोई क्रेडिट आपवानी जरूर नथी। आ समाजनी शक्ति छे, आपणे बधा एना चरणोमां वंदन करीए छीए। अने तेथी कोई आटापाटा वगर, मात्र ने मात्र पाणी, मात्र ने मात्र गुजरातनी आवतीकाल, मात्र ने मात्र गुजरातनी भावी पेढ़ीनुं भलुं थाय एनी मथामण, एमां आपणे बधा सहयोग आपीए। पूज्य सच्चिदानंद स्वामी क्रांतिकारी विचारों धरावे छे। मने आज ज्यारे खेडूतोना आंदोलन चालता था, मारे विरुद्ध में वीजळीना मुद्दे तोफानो करता था, त्यारे पूज्य स्वामी सच्चिदानंद जी मारी पड़खे उभा था अने खेडूतोने बोलावीने कहता था कि तमे खोटा रस्ते छो, आम मोदी कहे छे पाणी बचाओ। मने याद छे, बराबर लड़ता था मारा माटे। अने आजे एमना आशीर्वाद आ पवित्र काम माटे आपणने मळ्या छे, मने पूरो विश्वास छे मित्रों, आपे नक्की कर्युं छे ने थईने ज रहेवानुं। अने हुं आपने विश्वास आपुं छुं, अमारे पांच डगला चालवानुं हशे त्यां अमे सवा पांच डगला चाली बतावीशुं। पण भाईओ बहेनो, आ समाजनी शक्तिथी थवानुं छे। अने आ वर्षे गामे गाम खेत तलावड़ियों हिसाब करीशुं ने, बोरी बांध करिए, चेकडेम ने फरी पाछा जरा ताजा तमतमता जरा करिए, काम बांप भेगो थयो तो काढ़ी नाखीए, मोटा जलाशयों काम काढ़वानुं काम सरकार करी रही छे, मशीनों मुकी मुकीन कामे करी छे। अने एमां मारी खेडूतोने विनंती छे, आज मोटा मोटा जलाशयों में तमे जे काम लेची रह्या छे ए तमे उपाड़ी जाओ, तमारो ज छे, खेतरो में लई जाओ, नाखो खेतरो ने समृद्ध बनाओ। आज आ धरती तमारी छे, आ भाग्य तमारू छे। भाईओ बहेनो, अमे तो निमित्त मात्र छीए जेने एक ज काम करवानुं, आड़े नहीं आवानुं बस। अने अमे आड़े ना आईए ने एटले तमारा आड़े कशुं ना आवे भाईओ। अने आटली मोटी शक्ति जोईए ने तो अमने तमारी जोड़े चालवानुं मन थाय, अमने तमारी पाछळ पाछळ आवानुं मन थाय। एवा शक्तिना दर्शन कराया छे। साच अर्थमां आ एक पवित्र काम आपे उपाड्युं छे, हुं आपने खूब खूब अभिनंदन आपुं छुं अने आपने विश्वास आपुं छुं कि आपणे निर्धारित समय में जे काम उपाड्युं छे ए आपणे करीने रहीशुं। अने जे पाणी आपणी मुसीबतनुं कारण हतुं ए ज पाणी आपणी प्रगतिनुं पण कारण बनशे, एवा विश्वास साथे आपणे आगळ वधीए, ए ज शुभकामना फरी एकवार आ काम करनार मित्रोने लाख लाख अभिनंदन आपुं छुं। जय जय गरवी गुजरात, जय जय गरवी गुजरात।